से पे चार यहाँ पर बेचते हुए संदीप को। ओ बारिश लगी नहीं, पानी गिर रहा है। मोबाइल की क्लैरिटी इतनी है ना, मौसम बहुत ज्यादा हो चुका है, मोबाइल तक में बिजली गिर सकती है, लेकिन ये इस आदमी को आप ध्यान से देखिए, ये वही आदमी है जो बिल्कुल ये बेखौफी आदमी वीडियो बनाते हुए, इसको कोई भी सर्दी होने का डर नहीं है। ये कहता है कि बारिश में कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। फिर भी घर के अंदर छुपी है, अकेला अकेला चोरी चोरी वीडियो बनाते हुए। आप ऐसा बिल्कुल भी सोचना है कि बारिश में खड़ा होकर वीडियो बना रहा है। ये आदमी छत के नीचे खड़ा होकर और यहाँ घोड़ा फोन My name is 45 meters in the park. पानी देता हुआ